अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लाई हूँ शामी कबाब की रेसिपी। बहुत ही सिंपल सी है। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आएगी। इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक प्रेशर कुकर लिया है जिसमें मैंने चिकन, चने की दाल, टमाटर, लहसुन, अदरक, प्याज और हरी मिर्च को डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। मसाला जात ऐड करने के बाद इसे मैंने प्रेशर पे लगा दिया है 5 से 10 मिनट के लिए। उसके बाद ये देख सकते हैं चने की दाल, चिकन, यह तमाम अशिया बिल्कुल गल चुकी हैं। अब इन सब को अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देख सकते हैं मैं बिल्कुल बारीकी के साथ इसको मैश कर रही हूँ। अच्छे से मैश करने के बाद इसमें मैं 3 चम्मच बेसन ऐड करूँगी। उसके बाद 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर के डालूँगी और 1 एग डालूँगी। एग ऐड करने के बाद इसमें मैं हरा धनिया भी डालूँगी और तमाम अशिया को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसे आधे घंटे के लिए मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। ये देख सकते हैं हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। अब मैं इससे छोटी छोटी टिक्कियाँ डाल के कबाब बना लूँगी। जैसे ही इसका कलर हल्का हल्का ब्राउन होगा हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। हमारे कबाब बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। गाइस आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। आपके भी तमाम घर वालों को इसे पसंद आएगी। इस रेसिपी को बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं। आप उनको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं।